Hi everyone, welcome to the topic Class 6 NCERT Maths. This is Ratio and Proportion. So before going through the exercise, we must discuss what is the meaning of ratio. So ratio means comparison. When we compare two quantities, then we say that we are finding the ratio. Sometimes we say if I take one pencil which is 10 cm long and another pencil which is 5 cm long. So how to compare which pencil is greater? You see, the first pencil is longer than the second pencil. So, but how many times you take the ratio? The longer pencil is 10 and the shorter pencil is 5. You simplify it, you know 5 2s are 10. So, this is 2 by 1 and in the ratio, you write it as 2 ratio 1. The symbol for the ratio is the double dots. This is the symbol for the ratio. Okay, so this is what written here in the above examples. Whatever the examples were taken here, like here, Isha's weight is 25 kg and father weight is 75. So how many times father weight is that of Isha? So 25 is the Isha's weight, 75 is the father's weight. If you multiply 25 into 3, you will get father's weight, which is 75. So from here, we can compare the weight of father is 3 times the weight of Isha. Now suppose if you don't know how to simplify the ratio, you see here, this is 75. And this is 25. How to simplify? You just take the prime factors. It's more comfortable to take the prime factors, but if you remember the table, you can just go through the table and then solve by solving, taking the common factors and then simplify it. So 75, what is the prime factor for this 75? This is 3, 2s are 6 and 5 times again, 5, 5s are 25, 5, 1s are 5. Okay, so the prime factors for 75 is what? 3 into 5 into 5, and prime factor for 25, you know 5 into 5 will gives you what? 25. Cross cut this, then you can get 3 in the numerator, 1 in the denominator. Now how to write in ratio? You will write it as 3 ratio 1. ठीक है, अच्छा एक चीज और है, यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे जो फिगर पे शो कर रहा है, here it is a lizard and this is a crocodile. So length of a lizard is what? 20 centimeter and length of a crocodile is what? 4 meters. So अब compare कैसे करें? आप number से number compare करोगे तो कहोगे 20 ज़्यादा है 4 से, पर क्या size of lizard is more than the size of a crocodile? ऐसा तो नहीं है ना. So आप यहाँ पे unit को भी देखोगे, you consider the units also. This is 20 centimeter. Okay, तो 20 centimeter है और crocodile is 4 meter. So पहले तो units को same करोगे, 4 into 100, this will give you what? 400 centimeters. So first make the units same and then compare. So ratio can be done if the units are of same kind also. So this is what given here in this line. Two quantities can be compared if only if they are of same unit. Okay, so there are many, try these questions. So you will try it later on and let's move to the exercise. So starting with this question number 1, it is given that there are 20 girls and 15 boys. So what is the ratio of girls to the boys? So very simple, how many girls are here? 20. And how many boys are here? This is 15. Earlier I told you, ki you don't know, you can just simplify it. But right now you can remember the table, 4 into 5, this is 20, and 5 into 3, this is 15. Okay, so 5 se 5 cross cut hua, so what is left here? 4 by 3, that means in the ratio, this is 4 ratio 3. Now, next part of this, it is given that what is the ratio of number of girls to the total students? प्रीवियस एग्जाम्पल की तरह जैसे अभी पहले किए थे, तो पहले तो स्टूडेंट्स को फाइंड कर लेंगे, तो टोटल स्टूडेंट्स कितने हो जाएंगे? टोटल स्टूडेंट्स इज द गर्ल एंड द बॉय स्टूडेंट्स. सो गर्ल्स आर हियर 20 एंड बॉयज आर हियर 15. तो टोटल स्टूडेंट्स कितने फाइंड हो गए हमको यहाँ? 35 स्टूडेंट्स. सो रेशो करेंगे हम गर्ल्स टू द बॉयज, अरे गर्ल्स टू द टोटल स्टूडेंट्स. सो गर्ल्स कितनी है यहाँ पे? यू हैव सीन 20 गर्ल्स आर देयर एंड टोटल स्टूडेंट कितने? 35. सो जस्ट राइट 35 एंड अगेन 4 5s are 20 and 35 is what? 7 5s are 35, 5 5s are cross cut, 4 by 7 and in the ratio you can write 4 ratio 7. Okay. Out of the 30 students, there are 6 students who like football, 12 like cricket and remaining like tennis. So how to find the remaining students? यहाँ पे total students 30 हैं, जिनमें से 6 तो football के हो गए और 12 हो गए किसके? यहाँ पे है cricket. Okay, so इसको total कर लेंगे तो 18 students तो निकल गए इसमें सिर्फ football और cricket के. अब remaining के लिए क्या करेंगे? 18 को हम इन total students से subtract कर देंगे and you will get 12 students. So 12 students को कौन सा game prefer करते हैं? ये tennis, which is table tennis. Now, अब find क्या करना है? We have to find the ratio of number of students liking football to the number of students liking tennis. So, football के students कितने हैं? 6 हैं. So, 6 हो जाएगा students liking the football to the number of students liking the tennis. This is 12. ये simple है. 6 में से आपको पता है 2 times gives you the 12. So, इसका answer क्या आ जाएगा? 1 ratio 2. So, students liking cricket to the total number of students. तो cricket के students कितने पे? 12 given है. ठीक है. Upon total students कितने थे? 30. So, 12 upon 30 को कैसे simplify करें?
करेंगे. 12 पता है, 4 थ्री ज़ा 12 होता है, एंड 30 इज़ हाउ मच, 3, 10 टाइम्स गिव्स यू 30. 3 से 3 क्रॉस कट हो जाएगा, 4 बाई 10 आएगा. बट आप यहाँ पे देखोगे कि आपका जो ये 4 है और 10 है फिर से सिंप्लीफाई हो सकता है. 4 को क्या लिख सकते हो, 2 इंटू 2, ठीक है, और 10 को क्या लिख सकते हो, 2 इंटू 5. सो सेम, 22 से 2 सिंप्लीफाई हुआ, वॉट इज लेफ्ट यर 2 बाई 5, एंड द आंसर इज 2:5. थर्ड क्वेश्चन में क्या करना है कि फिगर को देखते हुए हमें क्वेश्चंस का आंसर देने हैं. यहाँ पे कह रहा है कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स टू द नंबर ऑफ सर्कल्स इनसाइड द रेक्टेंगल. सो आप यहाँ पे काउंट कर लो ट्रायंगल्स कितने हैं. यू सी 1 and 2 and 3. सो देर आर 3 ट्रायंगल्स. तो सर्कल्स कितने हैं यहाँ पे, 1 and 2. सो 3 by 2, दिस इज नॉट बी सिंप्लीफाइड बिकॉज 3 और 2 कॉमन फैक्टर 1 है. तो हम 3 और 2 को कोप्राइम भी कह सकते हैं ना. 3 और 2 दोनों नंबर कैसे हैं, कोप्राइम. और कोप्राइम नंबर क्या होते हैं, 2 नंबर्स जिनका कॉमन फैक्टर 1 हमको मिलता है, ठीक है. सो 3 और 2 फर्दर सिंप्लीफाई नहीं होंगे, तो इनका आंसर क्या होगा, 3:2. नाउ बी पार्ट में क्या है, नंबर ऑफ स्क्वायर्स टू ऑल फिगर इनसाइड द रेक्टेंगल. नंबर ऑफ स्क्वायर्स, अब स्क्वायर को काउंट कर लो, दिस इज 1 स्क्वायर, दिस इज 2nd स्क्वायर, तो ठीक है, देयर आर 2 स्क्वायर्स एंड ऑल फिगर्स इनसाइड द रेक्टेंगल. पूरी फिगर्स को काउंट कर लें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. सो देयर आर टोटल 7 फिगर्स. दिस विल ऑल्सो नॉट बी सिंप्लीफाइड. सो answer is 2:7. So number of circles to all the figure inside the rectangle. So again circle kitne hai, circle ko hum count kar chuke hain, there are 2 circles, okay, and total figures are 7. So answer is same as 2:7. Now question number 4 mein kya keh raha hai, distance traveled by Hamid to the distance traveled by Akhtar, this is given as what, in an hour, ek ghante mein, theek hai, kitna hai, 9 km aur 12 km, we have to find the speed. To ab speed ka question hai, to speed kya ho, distance upon time. So time to khud hi 1 hour ka, speed of Hamid ye kitni di hui hai, yani ki Hamid ka pehle distance to dekho, Hamid kitna distance cover kar raha hai, 9 km, aur kitne time pe kar raha hai, 1 hour mein. So ye ho gaya 9 km पर आवर, ये हो गई स्पीड ऑफ हमीद. और स्पीड ऑफ अख्तर का डिस्टेंस को अगर आप देखते हो कितना दिया, 12. सो 12 किलोमीटर अख्तर का डिस्टेंस है. टाइमिंग्स क्या दे रखी है, 1 आवर. तो 1 आवर है, तो किलोमीटर पर आवर यूनिट भी होती ना स्पीड की, ठीक है. सो 12/1, दैट मीन्स 12 किलोमीटर पर आवर स्पीड आ गई किसकी, अख्तर की. ओके, अब रेशियो निकालना है स्पीड ऑफ हमीद टू द स्पीड ऑफ अख्तर. हमीद की स्पीड 9 और अख्तर की स्पीड 12. सो 9/12, क्योंकि 3 3 9 होता है एंड 3 4 12. सो 3 से 3 क्रॉस कट, आंसर इज व्हाट, 3:4. ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में, फिल इन द ब्लैंक. इट इज जस्ट लाइक सॉल्विंग द इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस. सो 15/18 है एंड देन हियर बॉक्स ब्लैंक है. सो 6 है. अब ये देखो 18 से 6, व्हेन वी मूव फ्रॉम मोर नंबर टू द स्मॉलर नंबर, दैट मीन्स कहीं ना कहीं हमें डिवीजन हो रहा है. सो कैसे चेक कर सकते हैं, अगर आपको टेबल क्विकली नहीं आ रही है, तो जो फैक्टर दिए हुए हैं यहाँ पे, आप यहाँ पे देखो 18 दिया है और 18 के ठीक सामने 6 दिया है ना. डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर दोनों गिवन है. सो पहले इन्हीं गिवन डिनोमिनेटर्स को आप डिवाइड कर लो. 6 3 18, तो आपको कोशेंट मिल रहा है यहाँ पे 3. इसी तरह से 15 को भी वही सेम नंबर जो डिनोमिनेटर में लिखी हो, 3/3, वही न्यूमिनेटर पे लिखें, क्योंकि इक्विवेलेंट रेशियो बना रहे हैं हम, ठीक है. सो 15 को 3 से डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आएगा, 5. यानी कि इस तरफ तो आपका बन जाएगा 5. हम देखते हैं, अगर इस वाले रेशियो को देखोगे और इससे इसको कंपेयर करोगे, जैसे अगर हम यहाँ लिखते हैं 15/18 इज इक्वल टू 10/ बॉक्स. सो आप देखो कि 15 से 10 इज समवेयर इज लाइक डिफिकल्ट टू फाइंड इट आउट. सो आप सेकंड वाले रेशियो को देखो, सेकंड रेशियो में क्या दिया हुआ है, 5/6, इसको ले लो, ठीक है. और बगल में क्या है, 10/बॉक्स. अब 5 से 10 यू कैन फाइंड इट आउट, 5 हाउ मेनी टाइम्स 10 गिव्स यू, 2 टाइम्स. तो 5 × 2 अगर 10 है, तो 6 में भी 2 का मल्टीप्लाई कर देंगे. सो ये क्या मिल जाएगा आपको, 12. यानी कि यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा रेशियो, 10/12. अब आते हैं थर्ड पार्ट में. थर्ड पार्ट में फिर से आप देखो, अगर हम इसी को ले लेते हैं 5/6, क्यों, क्योंकि 6 से अगर आप यहाँ देखो कि मोर नंबर मिल रहा है 30, है ना, ये सब इक्वल्स टू बना हुआ है बीच में, है ना, यानी ये सब रेशियोज क्या है, इक्वल है, ठीक है. तो इसीलिए हम अब देखेंगे 5/6 से कंपेयर करेंगे. लास्ट वाले में बॉक्स आपका ब्लैंक है और डिनोमिनेटर में 30 है. तो 6 हाउ मेनी टाइम्स गिव्स यू 30, 6 5 × 30 देगा, तो न्यूमिरेटर में भी 5 कर दोगे तो 25 आ गया. तो 25/30, ये वाला पार्ट हो चुका है. अब क्वेश्चन नंबर 6 में आते हैं. क्वेश्चन 6 में आप यहाँ पे ए पार्ट में देखो, 81/108 है, ठीक है. अगर आपको टेबल्स याद है अच्छे से प्रॉपर, तो आप कर लो इसको, जैसे भी कॉमन नंबर मिलता चाहे और सिंप्लीफाई कर लो. लेकिन इन केस यू डोंट रिमेंबर, सो मैंने आपको पहले भी बताया है, आप प्राइम फैक्टर्स ले लो. 81 का हम ले लेते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन. सो ये हम 3 से चेक करेंगे, 3 2 6 एंड देन 3 7 21, ओके, एंड देन अगेन 3 9 27 एंड 3 3 9 एंड 3 1 3. हाउ मेनी टाइम्स, 3 4 टाइम्स. तो इसको यहाँ पे आप लिख 3 × 3 × 3 × 3, ठीक है. डिनोमिनेटर 108, इसको भी आप ले लो. इवन नंबर है तो 2 से स्टार्ट करेंगे, 2 5 10, 2 4 8, अगेन 2 2 4 एंड देन 2 7 14, 27 का तो ईजी है. अब 3 9 27, 3 3 9 एंड 3 1 3, दैट मीन्स 2 × 2, 3 × 3, यानी कि 3 × 3 × 3 हमारे पास आ रहे हैं 3 टाइम्स एंड 2 × 2 एक्स्ट्रा और मिल गया. सो जो कॉमन नंबर्स हैं लाइक न्यूमिरेटर में डिनोमिनेटर में, उनको आप क्रॉस कट कर
दो, व्हाट इज लेफ्ट हियर, यहाँ पे न्यूमिरेटर में 3 है और डिनोमिनेटर में 2 इंटू 2, 2 इंटू 2 को मल्टीप्लाई कर लो 4 हो जाएगा, यानी इसका आंसर क्या आ गया 3 रेशो। बी पार्ट में फिर से क्या है, न्यूमिरेटर में 98 है और 2 जिसको सेकंड पार्ट में करते हैं वो जाता है डिनोमिनेटर, सो 98 क्या हो जाएगा 14, 7 जा 98 होता है एंड 9 7 जा 63, 7 7 कॉन, सो व्हाट इज लेफ्ट हियर 14 रेशो 9, 14 और 9 फिर से सिंप्लीफाई नहीं हो पाएंगे, कॉमन फैक्टर इनके 1 है, ठीक है, सो ये हो गया 14 रेशो 9। ओके 33 to 121, तो 33 किलोमीटर, अच्छा यूनिट्स को भी ध्यान देना, दोनों यूनिट सेम ही है ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। 33 क्या होगा, 11 3 टाइम्स गिव्स यू 33 और 11 टाइम्स, इसको तो आप लर्न कर लो, 11 सा 121 होता है, सो ये क्रॉस कट हुआ, बचा क्या 3/11, यानी कि इसका आंसर क्या हो गया 3 रेशो 11। इस पार्ट में देखो कि 30 minutes to 45 minutes, सो बोथ यूनिट आर सेम, नो प्रॉब्लम इज हियर, यूनिट्स का कोई प्रॉब्लम नहीं है, सो 30/45, 30 की टेबल किसमें मिलेगी, 15 2s are 30 और 15 3s are 45, सो 15 से 15 क्रॉस कट हो गया आपका, बचा क्या 2/3 एंड हेंस द रेशियो इज 2:3। नाउ 7th में आएंगे, फाइंड द रेशियो ऑफ द फॉलोइंग, यहाँ पे देखेंगे, ध्यान से देखना, मिनट्स है और अगली यूनिट किस में है, आर्स, सो पहले तो आप चेंज करोगे, मिनट्स है और आर्स है, तो आर्स को मिनट्स में कर लो, आपको पता है 1 आवर में कितने मिनट्स होते हैं, 1 आवर में 60 मिनट्स होते हैं, ठीक है, अब 1 आवर में 60 होते हैं तो ये जो क्वेश्चन में दिया है 1.5 आवर, इसको क्या करोगे, 1.5 आवर 1 से ज्यादा है ना, जब मोर क्वांटिटी होती है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा 60 से, यानी 15 6 90 होता है, डेसिमल के साथ ये मल्टीप्लाई होकर आपको क्या दे देगा 90 मिनट्स, इसको सिंपलीफाई करना है ना, तो यही कर देती हूं, 30/9, साइड से जीरोस को हम सिंपलीफाई कर सकते हैं, 3 वन टाइम ऊपर है, डिनोमिनेटर में 3 आ जाएगा, दैट मींस 1:3, ठीक है, तो इसका तो आंसर आ गया 1:3। अब इधर आओ बी पार्ट में, 40 cm 1.5 meters, तो 40 cm है, 40 cm तो चलो यूनिट सेंटीमीटर में है लेकिन ये मीटर्स में है, यूनिट को सेम करना है ना, सो 1.5 meter जो है ये क्या हो जाएगा 1.5, 1 meter में होते हैं 100 cm, 100 कर दोगे तो ये हो जाएगा 150 सेंटीमीटर्स, ठीक है, मल्टीप्लाई कैसे करना है, कैसे आएगा, अगर मैं यहाँ पे भी चलो आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ, 1.5 में अगर आप 2 zeros को कर दोगे तो 1500 नॉर्मली बनता है, क्योंकि डेसिमल है, आफ्टर 1 digit आपका डेसिमल है तो 1 zero शिफ्ट हो जाता है, तो बचेगा क्या 150 सेंटीमीटर, सो अभी हम लोग इसमें आते हैं, यहाँ पे 40 cm और 150 cm हो गया, सो रेशियो कैसे करेंगे, 40/150, साइड से मैंने कहा जीरोस कैन बी कट, तो 4/50, सो 4:15 इज द आंसर। यहाँ पे देखिए 55 पैसे एंड देन रुपी वन है, तो 1 रुपी में कितने पैसे होते हैं, ये भी आपको कन्वर्जन याद करना पड़ेगा, 1 rupees हैज 100 पैसे, 55 पैसे upon 1 rupee, 1 rupee में अभी बताया कितने पैसे आ गए 100 पैसे, सो 100 कर लीजिए, और 55 की टेबल हमें पता है किसमें मिलती है, 11 5s are 55, ठीक है, और 100, अब इसको क्या करोगे, आपको नहीं आ रहा तो आप यहाँ पे 100 को 5 से डिवाइड कर लो, सो इसको अगर 5 से डिवाइड करेंगे तो क्या देगा, 5 2s are 10 गॉन, ठीक है, और फिर 0 0 का 5 0 0 है ना, रिमाइंडर तो भाई 0 ही रहेगा इसमें, सो 55 तो 11 into 5 और ये हो गया आपका 20 into 5, 5 5 से क्रॉस कट हुआ, तो रेशियो क्या बच रहा है 11/20 मीन्स 11:20। अब आते हैं डी पार्ट में, ml में है एक यूनिट, दूसरी है लीटर्स में, तो कन्वर्ट करेंगे, सेम यूनिट बनाएंगे ना, अब 1 liter में कितने milliliters होते हैं, 1 liter has 1000 milliliters, so 2 liters में कितने हो जाएंगे, 2 liters will be having 2000 milliliters, okay, तो अभी 500 ml upon 2000 milliliters, 0 से 0s को simplify कर लेंगे, so you are left with 5/20, 5/20 is simple to cross cut, 1 5s are 5, 4 5s are 20 and the ratio is 1:4। क्वेश्चन नंबर 8, सीमा अर्न्स रुपीज 1,50,000 एंड शी सेव 50,000, यानी कि अर्निंग एंड सेविंग पता है, एक्सपेंडिचर नहीं पता, अब इनकम का फॉर्मूला क्या होता है, मतलब अर्निंग ही तो इनकम है, ठीक है, सो ये क्या होती है, या तो आप बचत करोगे सेविंग कर लोगे या फिर एक्सपेंड कर दोगे, सेविंग प्लस एक्सपेंडिचर, ठीक है, सेविंग प्लस एक्सपेंडिचर कह लो, या फिर अगर आपको सेविंग प्लस स्पेंड पता चल सकता है वर्ड, तो आप जो भी आपको वर्ड याद हो जाए तो सेविंग प्लस एक्सपेंडिचर, यहाँ पे इनकम कितनी है 1,50,000 है, यहाँ पे सेविंग कितनी है 50,000, तो बड़ा सिंपल है ना, एक्सपेंडिचर फाइंड करना कैसे करोगे, इनकम में से सेविंग को माइनस कर दोगे तो एक्सपेंडिचर मिल जाएगा, भाई इनकम जो आ रही है, सेविंग जो बचत हो रही है, खर्चा कितना हुआ, जो इनकम है उसमें से जो बचत हुआ, बाकी तो खर्चा हो गया, तो कितना एक्सपेंड हो गया या कितना स्पेंड कर दिए मनी, तो वो हो जाएगा 1,50,000 से 50,000 को माइनस कर लेंगे, सो आंसर विल बी 1 lakh, है ना, यही बचेगा आपका। अब आपको रेशियो फाइंड करना है किसका, पहले तो ए पार्ट में देखो, मनी दैट शी अर्न्स टू द मनी दैट शी सेव्स, सो अर्निंग एंड सेविंग बोथ आर गिवन, तो इसको तो वैसे डायरेक्टली आप डिवाइड कर, 1 लाख
50,000 ये आपका चला जाएगा कहाँ, न्यूमिरेटर पे, क्योंकि अर्निंग से ही हमें सेविंग फाइंड करनी है, और 50,000 चला गया डिनोमिनेटर में. कैंसिल कर देंगे हम जीरो 16/5. 15/5 इज इजी टू सिंप्लीफाई, 3 5 15 होता है, तो ये आपका दे देगा 3 और ये 1, यानी कि 3:1. ठीक है, सेविंग, सेविंग से हमको स्पेंड का निकालना है, एक्सपेंडिचर. तो सेविंग तो आपको पता ही 50,000 यहाँ दे रखा है, और एक्सपेंडिचर अभी फाइंड किया था 1 लाख से. सो वॉट इज लेफ्ट, 5/10. 5/10 इज ऑल्सो वेरी इजी टू सिंप्लीफाई. 5 हाउ मेनी टाइम्स 10, 2 टाइम्स, यानी कि ऊपर 1 है नीचे 2 है, 1:2 इज द आंसर. 9th क्वेश्चन, ये भी आपका डायरेक्ट ही है. यहाँ पे क्या 102 टीचर्स दिया है और स्टूडेंट्स दिए हुए हैं. ठीक है, हमको रेशियो फाइंड करना है टीचर टू द स्टूडेंट. तो टीचर का नंबर है 102 एंड स्टूडेंट्स हैं 3300. इसको कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, अगर आपको फिर से मैं बताऊंगी नहीं आ रहा, तो आप क्या करोगे, प्राइम फैक्टर्स ले लोगे. ठीक है, तो 2 से चेक करोगे, 2 5 10, 2 1 2. अब कितने टाइम्स जाएगा 51, आपको पता होना चाहिए. 17 3 51 होता है ना, तो पहले चलो मैंने 3 यहाँ लिख दिया है, लिखा है, दो प्राइम नंबर से स्टार्ट करते हैं ना, 3 1 3 एंड देन आपका 17 आ जाता. सो ये है आपका, तो ये बन जाएगा. वैसे तो अगर टेबल याद है तो यू कैन इजली डू 17 6 102 होता है. अब 3 3 0 0 को कैसे करोगे, वैसे ही प्राइम फैक्टर्स ले लो, या फिर आप ये कर लो कि 6 से 3 3 0 को डिवाइड करके चेक कर लो. तो 6 हाउ मेनी टाइम्स देगा, 6 5 30, 6 5 30 एंड 0. सो 6 और 6 सेम है, कट गया, बचा क्या 17:550. दिस क्वेश्चन अगेन, वी हैव आउट ऑफ 4,320 स्टूडेंट्स, मीन्स कॉलेज के स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ पता है, टोटल स्टूडेंट्स पता है, गर्ल्स पता है. तो पहले तो बात बॉयज़ को भी आप फाइंड ही कर लो, क्योंकि कहीं ना कहीं रेशियो पे हमें नंबर ऑफ बॉयज की नेसेसिटी है ना, वी नीड नंबर ऑफ बॉयज. सो 4320 में से माइनस कर लो नंबर ऑफ गर्ल्स, सो ये आपको कितना दे देगा, आपको मिल जाएगा 2020 नंबर ऑफ बॉयज. ओके, अभी तो रेशियो फाइंड करना है ए पार्ट में, नंबर ऑफ गर्ल्स टू द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स. नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है, 2300. टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, 4320. साइड से आपने जीरोस को सिंप्लीफाई कर दिया, बचा क्या आपके पास 230/432. ठीक है, अब आप क्या करोगे कि इसको 2 टाइम्स चेक कर लो, 1 2 2, 1 2 2 एंड देन 1 और बचेगा, तो 5 2 10. 2 से डिवाइड कर सकते हो, प्राइम फैक्टर्स ले सकते हो, वॉट एवर इजी फॉर यू. फिर से इसको 2 से डिवाइड करोगे, तो 2 2 4, 1 2 2 एंड 6 12, यानी 115 एंड 216 इज लेफ्ट. क्यों, इन दोनों में कुछ आपका कॉमन नंबर नहीं है ना, फैक्टर नहीं जो सिंप्लीफाई कर, 5 6 7, ऊपर वाला न्यूमिरेटर आपका डिविजिबिलिटी 3 से नहीं दे रहा है. सो आंसर कितना आ जाएगा, 115:216 ए पार्ट का आ गया. बॉयज वाले को भी फाइंड कर लिया हमने, 2020 बॉयज हैं, और नंबर ऑफ गर्ल्स से करना, तो 2020 बॉयज हो गए. गर्ल्स कितनी है, 2300. क्रॉस कट कर लेंगे हम इसको, 202 बच रहा है, यहाँ पे 230 बच रहा है. सिंप्लीफाई कर लो, 1 2 2 0 1 2 2, 2 से डिवाइड कर लो या प्राइम फैक्टर ले लो. फिर से 1 2 2 1 2 2, रिमाइंडर 1 बचेगा, एंड 5 2 10, 101:115. इसका भी इजी था. अभी सी पे आ जाते हैं, नंबर ऑफ बॉयज टू द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट. बॉयज कितने हैं, 2020. टोटल स्टूडेंट्स कितने, 4320. क्रॉस कट करो, 202 को अभी सिंप्लीफाई किया है ना, यहाँ पे कितना देता है, 101 देता है. ठीक है, और 4320 को आपने सिंप्लीफाई किया, कितना देता है, 2 से 216 देता है. सो अब तो ये सिंप्लीफाई नहीं होने वाला ना, आपका आंसर इतना ही बचेगा. नाउ इन दिस क्वेश्चन देयर आर टोटल 100, मतलब टोटल स्टूडेंट्स आर देयर, दिस इज 1800, एंड 750 ऑप्टेड द बास्केटबॉल, 800 ऑप्टेड द क्रिकेट, एंड हाउ मेनी ऑप्टेड द टेबल टेनिस. यानी कि टोटल में से हमें फाइंड करना है कितने रिमेनिंग स्टूडेंट्स हैं, और उन लोगों ने क्या ऑप्ट किया, उन्होंने लिया है टेबल टेनिस. सो पहले तो 1800 में से हम क्या करेंगे, पहले 750 और 800 को सम अप कर लो. ठीक है, बास्केटबॉल के और क्रिकेट के स्टूडेंट्स को सम अप कर लोगे, उनको फिर हम देखते हैं कितना आएगा, ये आ जाएगा 1550. सो इसको हम सबट्रैक्ट कर लेंगे, सो योर आंसर विल बी व्हाट, 250. ठीक है, 250 स्टूडेंट्स हैज ऑप्टेड व्हाट, टेबल टेनिस. अब इस क्वेश्चन के ए पार्ट में क्या करना है, स्टूडेंट्स हु ऑप्टेड द बास्केटबॉल टू द स्टूडेंट हु ऑप्टेड द टेबल टेनिस. अब बास्केटबॉल के स्टूडेंट्स कितने हैं, 750 हैं. इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, साइड से जीरोस को सिंप्लीफाई किया, बचा क्या 75/25. तो ये 5 से डिविजिबल है ना, आपको टेबल याद है तो ठीक है. तो 15 5 75 और 5 5 25, 5 से 5 गॉन, अभी भी स्टिल ये देखोगे 15 बच रहा है, 5 बच रहा है, और ये आपका 15 से 5 कितने टाइम जा सकता है, 3 times 3/1. सो इसका रेशो क्या आ जाएगा, 3:1. ठीक है, बी पार्ट में नंबर ऑफ स्टूडेंट हु ऑप्टेड क्रिकेट टू द नंबर ऑफ स्टूडेंट हु ऑप्टेड द बास्केटबॉल. सो क्रिकेट के स्टूडेंट्स कितने, 800 हैं, और बास्केटबॉल के स्टूडेंट कितने, 750 हैं. सो 0 से 0 सिंप्लीफाई हुआ, अब 80 और 75. अब 80 किससे जाएगा, 16 5 80 होता है. ओके,
सिक्सटीन फाइव ज़ा एट्टी और सेवेंटी फाइव, फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव. सिक्सटीन और फिफ्टीन में कुछ भी कॉमन नहीं है, सो सिक्सटीन अपॉन फिफ्टीन दैट मीन्स सिक्सटीन रेशो फिफ्टीन इसका बी पार्ट का आंसर आ जाएगा. सी पार्ट में स्टूडेंट हु ऑप्टेड बास्केटबॉल टू द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स. ओके, सो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, 1800 हैं, और बास्केटबॉल के स्टूडेंट्स कितने, 750 हैं. इसमें भी आप जीरो से जीरो को सिंप्लीफाई कर लो, तो फिर वॉट इज लेफ्ट है मैं इधर लिख देती हूँ, 75 अपॉन 180. अब 75 तो 15 फाइव ज़ा 75 हो जाएगा. अब 180 को कैसे चेक करो, 15 से डिवाइड करके चेक कर लो, ठीक है, या 5 से डिवाइड करके चेक कर लो. 15 से हम डिवाइड कर लेते हैं, तो 15 से 180 से डिवाइड किया तो 15 वन ज़ा 15, रिमेनिंग इज व्हाट 3, है ना, एंड 15 टू ज़ा 30, यानी कि 15 इंटू 12, 15 में क्या मल्टीप्लाई हो रहा है 12, तो ये आपको दे रहा है 180, 15 और 15 गॉन. सो आंसर क्या मिल रहा है, 5 अपॉन 12, सो द रेशियो इज 5 रेशियो 12. हियर इट इज गिवन दैट कॉस्ट ऑफ अ डजन पेन इज 180. डजन मीन्स व्हाट, वन डजन हैज 12 क्वांटिटीज. ओके, सो कॉस्ट ऑफ डजन मीन्स क्या है, 12 पेन्स की कॉस्ट हमें यहाँ पे दे रखी है. 12 पेन की कॉस्ट क्या है, 180 है, ठीक है. अब हम क्या फाइंड करें, 1 पेन की कॉस्ट, क्यों, क्योंकि हमें रेशियो फाइंड करना है किसका, कॉस्ट ऑफ अ पेन टू द कॉस्ट ऑफ अ बॉल पेन, ठीक है, 1 पेन की कॉस्ट फाइंड करनी है. सो 12 पेन की 180, तो 1 पेन को कैसे फाइंड करोगे भाई, आपके पास 12 पेन का टोटल अमाउंट है 180, तो 1 के लिए क्या करोगे, 180 से 12 को डिवाइड कर दोगे. इनकेस आपको ये नहीं पता तो यूनिटरी मेथड है चैप्टर, उसमें आप समझ लोगे आगे, या सिंपल यहाँ पे समझो, जिस नंबर के नीचे 1 आ रहा है, 12 के नीचे हम 1 ले रहे हैं, मतलब 12 पहले था, अब 1 की फाइंड करोगे, कम फाइंड करने जा रहे, तो वो डिवाइड हो जाएगा. सो 80 से, मतलब 180 से 12 को सिंप्लीफाई कर लेंगे, कितना दे देगा आपको, 12 वन ज़ा 12 बच्चा 6, 12 फाइव ज़ा 60, यानी 1 पेन की कॉस्ट कितनी दे रहा है, रुपीज़ 50, ये पेन है. लेकिन अगले केस पे क्या है, बॉल पेन है, ठीक है, क्या कह रहा है कि 8 बॉल पेन्स की कॉस्ट है 56. अगर 8 बॉल पेन्स हैं 56 के, तो फिर 1 बॉल पेन कितना हो जाए, 56 से 8 को डिवाइड करोगे तो ये दे देगा क्या, 7, है ना, 7 आ रही. तो 1 बॉल पेन की कॉस्ट क्या आ रही, 7, 1 पेन की कॉस्ट क्या आ रही है, 15. रेशो किसका फाइंड करना, कॉस्ट ऑफ अ पेन टू द कॉस्ट ऑफ अ बॉल पेन, सो रेशो क्या आएगा, 15 रेशो 7. इन दिस 13th क्वेश्चन इट इज गिवन दैट वी हैव द रेशो ऑफ द ब्रेथ एंड द लेंथ ऑफ द हॉल, ठीक है, यहाँ रेशो गिवन है, अभी तक हम रेशो फाइंड कर रहे थे ना, यहाँ पे रेशो गिवन है, ठीक है, और फिर हमें उसको देखते हुए इस टेबल को फिल करना है, ठीक है. रेशो क्या है, 2:5 है, यानी कि 2:5 है, तो ये इक्विवेलेंट रेशोज जैसे कर रहे थे वैसे ही होगा, 10 और 25 तो दिया, अब इसको हमें फिल करना है सेकेंड कॉलम. तो यहाँ पे आपके पास ये वाला फिल नहीं है, पर नीचे वाला 50 है. अब इससे कंपेयर करो, 5 से 50 कैसे मिलेगा, हमने 5 में क्या मल्टीप्लाई किया कि 50 मिलेगा, 5 में मल्टीप्लाई करोगे 10, तो 2 में भी मल्टीप्लाई करोगे 10, ठीक है, तो 5 में 10 का मल्टीप्लाई तो 50 मिल रहा है, और 2 में 10 का मल्टीप्लाई क्या देगा, 20, यानी कि इस कॉलम में क्या आ जाएगा, 20. अब ये थर्ड वाले कॉलम में आओ, ठीक है, फिर से 2:5 है, और इसके वाले जो लास्ट कॉलम में 40 दिया हुआ है ऊपर, ठीक है, न्यूमरेटर में, और नीचे बॉक्स खाली है, ठीक है. तो अब 2 से 40 को कंपेयर करो, 2 में क्या मल्टीप्लाई कर रहे होगे कि 40 मिला होगा, इनकेस आपको नहीं आ रहा तो आप क्या करो, ये जो दिए हुए नंबर है इनको आपस में डिवाइड कर लो, आपको मिल जाएगा, ठीक है. 2:4 गॉन, 0 हुआ तो 0, यानी कि 2 में 20 का मल्टीप्लाई है जो कि 40 देता है. तो अगर 2 में 20 का मल्टीप्लाई 40 देता है, तो 5 में भी 20 का मल्टीप्लाई कितना देगा, 100, ठीक है. तो ये क्या हो गया आपका, 100. इस तरह से आप सॉल्व कर लो. अब क्वेश्चन नंबर 14 में आते हैं. क्वेश्चन जो आपका 14 है वो थोड़ा डिफरेंट है. यहाँ पे अभी तक आप लोग फिर से वही बात कहूँगी, रेशो फाइंड कर रहे थे, पर यहाँ पे फिर से रेशो दिया और टोटल क्वांटिटी दिया है. यानी कि क्या कह रहा है क्वेश्चन, कि यहाँ पे 20 पेन्स को डिवाइड करना है इन टू पार्ट्स. पहली है शीला के लिए शेयर और संगीता के लिए जाना है. शीला के पास ज़्यादा शेयर है जो कि 3 पार्ट्स में पाना है, मतलब शीला को ज़्यादा शेयर मिलना है पेन का, और संगीता को कम, क्योंकि इसका रेशो कम है, 2 है. तो रेशो क्या, 3:2 है. तो जब भी किसी चीज़ को हमें डिवाइड करना पड़े, जैसे कि अगर आप 20 को देखो, हमें डिवाइड करना है ना, टू पार्ट्स में डिवाइड करना है. कौन सा रेशो है यहाँ पे, पहले में है 3, दूसरे में है 2. तो सबसे पहली तो बात है कि टोटल क्वांटिटी पता है 20, रेशो पता है 3:2. तो फर्स्ट स्टेप क्या है कि आप टोटल रेशो, सम ऑफ द रेशोज निकाल, आपको कितना देगा सम ऑफ द रेशो, यानी 3+2 कितना दे देगा, 5 दे देगा. सम ऑफ द रेशो 5 हो गया. ये इसका एक तरीका है सॉल्व करने का, जब किसी दी हुई क्वांटिटी को आपको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ता है किसी सर्टेन रेशियोज में, ठीक है, और किसके पास कितना पार्ट गया, शेयर कितना गया. जैसे 20 पेन में शीला के पास कितने आए, संगीता के पास कितने आए. सो सबसे पहले जो रेशो होता है उसको टोटल कर लो रेशो का, यानी सम ऑफ द रेशोज कर लो. यहाँ 5 आ रहा है. अब हमको शीला को देखना है कि शीला के पास कितने पेन आए. ये आप शीला का रेशो तो देखो, शीला का रेशो कितना है, 3 है ना, ये पहला पार्ट शीला का है तो 3 है. टोटल रेशो कितना आ रहा है, 5 आ रहा है. यहाँ पे देखो 5 आ रहा है, तो 3/5 किसको डिस्ट्रीब्यूट करना है, 20 पेन्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है, इनटू 20 कर लो, ठीक है.
पहले तो रेशो का सम निकालो, फिर सम से उस पहले रेशो को डिवाइड करो, 3/5 करा, और किस क्वांटिटी को डिवाइड करना है उससे मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि 20 पेन का 3/5 पार्ट कितना होगा, है ना। कायदे से अगर हम देखें तो ये फाइंड कर रहे हैं कि 20 पेन्स का 3/5 पार्ट कितना आएगा, 3/5 पार्ट कितना आ रहा है, 12 आ रहा है। ठीक है, 12 पेन्स मिलेंगे शीला को, तो फिर संगीता को कितने पेन मिल जाएंगे। तो संगीता के लिए भी फिर से देख लेते हैं, रेशियो संगीता का क्या है, 2 पार्ट्स है, यानी कि 2/5 पार्ट किसका फाइंड करना है, 20 पेन का पार्ट फाइंड करना है। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो 8 पेन्स आ गए हैं किसके पास, संगीता के पास आ गए हैं 8 पेन्स, शीला के पास आ गए कितने पेन्स, 12 पेन्स। 12 + 8 अगर आप सम करते हो तो 20 ही आता है ना। सेम हमारे पास ये 15 क्वेश्चन है, क्या है, हमको अमाउंट यहाँ पे दिया हुआ है कि 36 रुपीज को डिवाइड करना है, और किस में डिवाइड करना है, एक मदर है उनको डिवाइड करना है 36 रुपीज, उनकी 2 डॉटर्स हैं श्रेया और भूमिका पे। पर यहाँ पे अब रेशो नहीं दिया है, यहाँ पे ये कह रहा है कि जो रेशो हमको मतलब फाइंड करना है, तो श्रेया का जो है 15 ईयर्स है और भूमिका की एज है 12 ईयर्स है, उनकी एज के हिसाब से, यानी कि 36 को उनकी एजेस के हिसाब से, श्रेया इज एल्डर टू भूमिका, है ना। सो श्रेया के पास ज्यादा शेयर चला जाए और भूमिका के पास कम शेयर आ जाए, तो हाउ मच श्रेया एंड भूमिका विल गेट। तो एज का तो रेशियो निकाल लो, ये 15 ईयर्स की है, तो पहले तो यहाँ लिख लेते हैं हम कि 36 को श्रेया और सेकेंड वाली है भूमिका, इन दो पर्सन्स में हमें डिवाइड करना है। सो श्रेया की एज है 15 ईयर्स और ये इसकी एज है 12 ईयर्स, तो रेशो ऑफ द एजेस निकालो, रेशो ऑफ द एजेस कितना आ जाएगा, अगर आप देखोगे 3 5 15, 4 3 12, इसको यहाँ से देखो 3 5 15 और 4 3 12, 3 से 3 गया, बचा क्या, 5:4, रेशियो ऑफ द एजेस आ गए 5:4। ओके, अब इनका, अब मैंने को क्या बताया, सम ऑफ द रेशियोज करेंगे ना, तो सम ऑफ द रेशियोज कितना आ जाएगा, 5 + 4 करोगे तो 9 आ गया। अब इसको हमें देखना है कि किसको कितना शेयर मिला, श्रेया का शेयर कितना है, श्रेया विल गेट, श्रेया का पार्ट ऑफ द रेशियो कितना है, 5 है, यानी 5/9 पार्ट किसको डिवाइड करना है, 36 को करना है, तो इसको सिंप्लीफाई कर लो, 9 4 36, 20 आ गया। ठीक है, यानी कि श्रेया को कितना अमाउंट मिलना चाहिए, 20। तो फिर आप यहाँ पे सेकेंड है भूमिका, भूमिका को फाइंड करना है, तो फिर आप इसको, ये इसका भूमिका का पार्ट कितना, 4 पार्ट है ना, 4/9 × 36 कर दोगे तो 9 4 36, 16 आ रहा है। ठीक है, तो अब ये देखो कि 20 + 16 36 होता है। ठीक है, आप रेशोज से भी फाइंड कर लिया, लेकिन अगर फर्स्ट वाले का अमाउंट पता चल गया 20, तो 36 से माइनस भी कर दोगे 20, तो सेकंड वाले का अमाउंट भी आप बैलेंस अमाउंट निकाल सकते हो। ठीक है, क्योंकि रेशो क्वेश्चन है, तो दोनों को पार्ट्स ऑफ रेशो से करके हमने अलग अलग रेशोज का लेकर के पार्ट सॉल्व कर लिया। ठीक है, अब आते हैं 16 क्वेश्चन में। यहाँ पे प्रेजेंट एज फादर की दी है 42 ईयर्स और सन की एज दी है 14 ईयर, तो रेशो फाइंड करना है प्रेजेंट एज ऑफ फादर टू द प्रेजेंट एज ऑफ सन, तो फादर की एज तो 42 है, सन की एज 14 है, इसको सिंप्लीफाई कर लो, अगर आपको तब भी याद नहीं आता है टेबल तो मैंने कहा प्राइम फैक्टर ले लो, 7 6 42 होता है, 7 2 14 होता है, ये गया बच्चा 6/2, 6/2 फर्दर कट जाएगा 3/1, यानी कि इसका आंसर क्या आ गया, 3:1। एज ऑफ फादर वेन द सन वॉज 12 ईयर्स ओल्ड, अब अभी प्रेजेंट सन कितना है 14 ईयर्स का है, तो 12 ईयर्स का कब रहा होगा, 14 में से 12 माइनस करोगे तो 2 ईयर्स बैक हो रहा होगा, तो प्रेजेंटली फादर तो 42 ईयर के हैं ना, तो 2 ईयर बैक वो भी तो इनकी भी तो एज कम होगी, तो 40 ईयर हो जाएगी। सो ये भी बहुत सिंपल है, 40/ अभी सन जो है, सन वॉज 12 ईयर ओल्ड, तो 12 है इसमें, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये क्या देगा, 10 4 40 होता है एंड 4 3 12, 4 से 4 कौन, आंसर इज वॉट, 10:3। अब सी पार्ट में आते हैं, एज ऑफ फादर आफ्टर 10 ईयर्स टू द एज ऑफ सन आफ्टर 10 ईयर्स, तो दोनों के एज का निकालना है रेशियो, बट आफ्टर 10 ईयर्स, तो आफ्टर 10 ईयर फादर की एज 42 में 10 जोड़ दोगे तो 52 हो जाएगा, एंड सन की एज में 10 जोड़ दोगे तो 10 + 14 इट विल गिव यू 24। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, सो 52 कितने टाइम्स जाएगा आपके पास, 13 × 4 हो जाएगा, ठीक है 52, ठीक है 13 4 52 एंड देन 4 6 24, सो दिस इज कॉन, 13:6 इज द आंसर। लास्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, डी पार्ट में, एज ऑफ फादर टू द एज ऑफ सन व्हेन द फादर वाज 30 ईयर्स ओल्ड, जब फादर 30 ईयर्स ओल्ड के थे, तो पहले तो ये लिख लेते हैं, तो सन कितने साल का रहा होगा, क्योंकि भाई 30 कैसे रहेगा, 42 में से आप कितना माइनस करोगे कि 30 आएगा, सो आप यहीं पे आप अगर 30 माइनस कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा 12 माइनस करोगे, तो अभी देखो सन कितने साल का है, प्रेजेंटली सन है 14 ईयर्स का, 12 ईयर बैक सन एज कितनी हो जाएगी 2 ईयर्स की, तो 30/2 सिंप्लीफाई कर लेंगे हम, सो ये आंसर क्या देगा, 15/1, यानी इसका आंसर आ जाएगा 15:1। सो दिस वर ऑल द क्वेश्चन रिलेटेड टू द रेशियो, इन माई नेक्स्ट पार्ट ऑफ वीडियो आई विल मेक द वीडियो फॉर दैट प्रोपोर्शन। ठीक है, सो लेट्स होप द वीडियो इज क्लियर टू यू, थैंक यू टू एवरीवन।